So, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to Air Stewardess World. कैसे हो आप सब? आई होप यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली वेल. आज का टॉपिक ये है कैबिन क्रू को साल भर में कितना वेकेशन मिलता है. ओके, सो लेट मी आंसर दिस क्वेश्चन. क्वेश्चन ये है कि कैबिन क्रू जो फ्लाई करते हैं, क्या उन्हें साल भर में कोई लीव या कोई वेकेशन ग्रांट होता है एयरलाइन की तरफ से. बिफोर आंसरिंग दिस क्वेश्चन आई वुड लाइक टू क्रॉस क्वेश्चन. ह्यूमन बॉडी या ह्यूमन ब्रेन जो होता है, आपको नहीं लगता उसे फ्री टाइम की ज़रूरत है या फिर थोड़ा रिलैक्सेशन की ज़रूरत है या थोड़ी रेस्ट की ज़रूरत है? बिल्कुल ज़रूरत है. तो एयरलाइन इस चीज़ को रियलाइज़ करती है. चाहे लोगों की नज़रिया में कैबिन क्रू हमेशा घूमते रहते हैं, ग्लैमरस जॉब है, मेकअप करते हैं, स्माइल करते हैं एंड सो ऑन, लेकिन कैबिन क्रू भी थकते हैं. सो पूरे साल में 30 डेज का वैकेशन कैबिन क्रू को मिलता है, अपार्ट फ्रॉम वीकली 2 डे ऑफ्स. और हॉलीडे में एक और चीज़ याद आती है. अगर आप इंडियन कैबिन क्रू हो तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दिमाग में जो आने वाला है वो आने से पहले ही मैं उस चीज़ का आंसर दे देती हूँ कि होली या दिवाली में क्या कैबिन क्रू को छुट्टियाँ मिलती हैं. सो होली दिवाली के टाइम भी प्लेन्स फ्लाई करते हैं, उसमें कैबिन क्रू भी फ्लाई करते हैं. सो होली और दिवाली के टाइम पे छुट्टियां नहीं मिलती. ओके, सो आई होप आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा. साल भर में कैबिन क्रू को 30 डेज का वेकेशन मिलता है. सो लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, I have talked about almost everything. I hope you have liked the video. If you have any doubt, DM me on Instagram. My Instagram ID is in the description box. If you like this video, do not forget to hit the like button and do not forget to share and subscribe, क्योंकि खुशियाँ बांटने से बढ़ती है. That's all. Bye bye. Take care of you and your family. Love you all.